અમારું ટેન્કર જ અમારું ઘર છે અમારી રોજીરોટી હાલ બંધ થઈ ગઈ છે આ શબ્દો છે ટેન્કર ચાલક રવિન્દ્ર કુમારના તેમનું ટેન્કર દુર્ઘટના થયાના દસ દિવસ બાદ પણ આજે અધ્ધર લટકી રહ્યું છે

ને 85000 નો બેંક નો હપ્તો આવે છે તેમ નું કામ બંધ હોવા થી તેમને નુકસાન થઈ રહ્યું છે તેમણે સરકારી તંત્ર ને પણ સવાલ પૂછ્યો કે હવે તેવો હપ્તો કેવી રીતે ભરશે ત્યારે વધુમાં ટેન્કર ચાલકે શું કહ્યું સાંભળીએ 9 જુલાઈ કો આપ ક્યાં સે ક્યાં જા રહે થી ઓર ક્યા અકસ્માત થા સર મે 9 જુલાઈ કો અમદાવાદ સે ગાડી ખાલી કરકે દહેસ ભરને કો જા રહા થા તો અપને સુબહ 9:30 સે 8 બજ રહા થા કો ગંભીરા ફ્રીસ પે પહોંચે तो वहां फिर अपने थोड़ा ट्रैफिक लगा था तो ट्रैफिक में गाड़ी चले भी रुक जावे चले भी रुक जावे ऐसा था तो अपने ट्रैफिक में उस समय जब हादसा हुआ तो अपने ब्रेक पे पांव रख के खड़ा ही था तो एक का एक सिर्फ दो से तीन सेकंड के अंदर पूरा धड़ाम धड़ुम ब्रिज गिर गया नीचे आपके वाला साइड गिरा या सामने वाला साइड गिरा था एक ही साथ में सब गिरा था तो एक साथ में कितने व्हीकल नीचे गिरे होंगे एक साथ में तीन बड़ा गाड़ी था एक इक्को था एक रिक्शा था बाइक था

तो जब 10-15 सेकंड में अपने को थोड़ा होश आया तो मैं देखा कि मेरी गाड़ी ऐसा अटका है तो मैं तुरंत हैंड ब्रेक खींच के फिर सीधा छलांग मार के ऊपर चढ़ के आ गया था फिर तो तुरंत क्या किया आपने फ़ोन करने की कोशिश की फिर अपने सेठ को फ़ोन करने की कोशिश की तो वहाँ पे कोई मतलब एक बार तो सब वहाँ से भाग गया था तो फिर धीरे धीरे सब आया तो फोन मांगू तो कोई फोन जल्दी देवे ना वीडियो बनाने के चक्कर में सब हमको फोन न दे एक भाई ने दिया एक मिनट के लिए तो मैं सेठ को बताया तो सेठ को उतना भाई हो गया कि सेठ यही हमको जवाब दिया आप ठीक हो हमारे लिए यही धन्य भाग है गाड़ी जहाँ है जैसी है रहन दो मैं अभी आ रहा हूँ यहाँ पे फिर सब सारा पुलिस तंत्र जिस समय पुलिस पूरा तंत्र आया तो उस समय मैं पानी पीने के लिए होटल पे गया था तो फिर वो लोग ड्राइवर ढूंढ रहे थे तो मैं पानी पी के उधर से आ रहा था तो हमको रास्ते से ही पुलिस ने पकड़ मतलब बैठा के गाड़ी पे तो बड़ा अधिकारी कोई आया था डीएम था कौन था तो फिर उसके पास लेके गया बस वो लोग भी यही सवाल पूछे इतना इसके बाद हमको गाड़ी में बैठा के यहाँ अखलाव पुलिस स्टेशन एक बार बैठाए है छह सात किलोमीटर जैसा आए तो फिर वहाँ से फिर दूसरी गाड़ी में बैठाए तो अखलाव पुलिस स्टेशन में ला के बैठा दिए अच्छा अभी आप फिलहाल आपका ट्रक किस हालत में है सर अभी जैसा वहाँ पे था उसी हाल में है सर तो अभी क्या चाहते हैं आप सर हम यही चाहते हैं कि हमारा वहाँ से गाड़ी निकल जाए अपना भी रोजी रोटी चले अभी मैं घर से ही आया हूँ अपना भी परिवार है कहाँ रहते हैं अभी आप फिलहाल अभी तो फिलहाल ऐसे ही है सर जब आपने जो नहीं नहीं मतलब आपका रहना किधर है आप कहां से ट्रक ऑपरेट करते हैं। अपना सर ट्रक है मतलब आज यहाँ कल वहाँ ऐसे ही रहता था हमारा ट्रक ही हमारा घर था अभी हमारा सब कुछ सामान उसी में सर पड़ा है तो आपने रिक्वेस्ट करी कि हमारा भी ट्रक निकाल के दो है। सर आपने रिक्वेस्ट किए यहाँ पे पादरा मामलेदार गया तो ना पार दिया बोला वो हमारे हिस्से में नहीं आता है तो फिर वहाँ गए अपने आनंद आनंद गए मामलादार कलेक्टर वो भी ऐसा ही ना पढ़ रहे हैं सब तो आज इधर बड़ोदा में आए थे तभी बड़ोदा में मिलने नहीं दिया गया तो बोले कि अभी को तो जैसा ऐसा कुछ बोल रहे थे એટલે ખાસ કરીને ગંભીરા બ્રિજ દુર્ઘટનાને ઘણા બધા દિવસો વીતી ગયા પરંતુ જે ટેન્કર ત્યાં ફસાયું હતું તે ટેન્કરને કાઢવાની તજવીજ કોઈ જ વ્યક્તિ દ્વારા હાથ ધરવામાં નથી આવી માલિક દ્વારા અવારનવાર કચેરીએ ધક્કા ખાવામાં આવે છે પરંતુ તેમ છતાં પણ તેમને જવાબ નથી આપવામાં આવ્યો ખાસ કરીને માલિકનું એવું પણ કહેવું છે કે દર મહિને મારો હપ્તો છે હું આનાથી મારી રોજી રોટી ચલાવું છું તેમ છતાં પણ મારી આ રજૂઆત છે તે કોઈ સાંભળવા તૈયાર નથી તમારું શું માનવું છે આ વિષયને લઈને અમને કમેન્ટ કરીને ચોક્કસથી જણાવજો તેની સાથે અમારી ચેનલ નિર્ભય ન્યૂઝને લાઈક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું ભૂલશો નહીં નમસ્કાર